सुपारी निकाल के बात कर रहे बाबा। इसके मुंह में पैदाइशी सुपारी है, ये तोतला है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब? उम्मीद करता हूं सब खैरियत से होंगे। वेलकम टू अ न्यू वीडियो। दोस्तों उम्मीद करते हैं हमारी वीडियो आप लोगों को बहुत पसंद आई होगी। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। तो दोस्तों आपसे एक और रिक्वेस्ट है कि जो नए मेंबर हमारे चैनल पे वीडियो वॉच करें उनसे गुजारिश है कि आप एक सब्सक्राइब कर दें। आपके एक सब्सक्राइब से आपको कोई नुकसान नहीं होगा, लेकिन आपके एक सब्सक्राइब से हमारी जिंदगी बदल सकती है। तो दोस्तों आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। तो मिलते हैं बगैर किसी, चलते हैं। क्या क्या बोला तूने? नहीं पहले मिलते हैं बगैर किसी, चलते हैं। चल चल चलो जाके इलाज करो अपना। वीडियो की तरफ मिलते हैं वीडियो के बाद, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। मरना है क्या भोसड़ी के? मरना तेरे को डर नहीं लगता?
हाँ तो दोस्तों कैसा लगा हमारा आज का प्रैंक। दोस्तों हम आपके लिए निहायत ही बहुत उम्दा कोशिश कर रहे हैं और उम्मीद करते हैं हमारा आज का प्रैंक आपको बहुत अच्छा लगेगा। अगर आज की हमारी ये प्रैंक वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक कमेंट और शेयर करें। तो कुछ खास हुआ है आज माशाल्लाह, हमने बहुत ही दिल से कोशिश आपके लिए कर रहे हैं। अब आप ही हमें बताएंगे कि कमेंट सेक्शन में कि कैसी लग रही है हमारे सभी प्रैंक्स। तो दोस्तों एक बात आपसे और करनी थी, जो हमारे चैनल पे न्यू मेंबर है उनको और ओल्ड मेंबर को दिल से खुशामदी, लेकिन जो न्यू मेंबर रह रहे हैं वीडियो वॉच कर रहे हैं लेकिन चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रहे, उनसे गुजारिश है कि सादे कबादी प्रैंक्स चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक एंड शेयर करो। वीडियो पूरी वॉच करेंगे तो आपको मजा आएगा वीडियो देखने में। तो इसी तरह दोस्तों मिलते हैं आगे आने वाली अगली वीडियो में। तो